ये जो आपने ट्रीटमेंट लिया है काफ़ी अच्छा हुआ है। ये दर्द उठ रहा था। हाँ, ये काफ़ी और जैसा कि आप सोशल मतलब फील्ड में रहते हैं आप, तो लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं इसके बारे में? अच्छा ट्रीटमेंट नहीं कराएं, जिसको ज़्यादा दिक्कत हो रही हो बैक पेन में, गर्दन में, सर्वाइकल दिक्कत हो कराएं। अच्छा ट्रीटमेंट। आप कहाँ से हैं? मैं मिर्ज़ापुर से हूँ, प्रॉपर कछवा से। अच्छा अच्छा, वैभव से मेरा नाम है जी। ठीक है। बाकी एक आध बार 2 बार देखते हैं। हाँ, थोड़ा सा 1-2 बार दिखाइएगा समय निकाल के, क्योंकि आप लोग बिल्कुल फील्ड वर्क में थोड़ा बिजी रहते हैं। बिल्कुल हम आएंगे 2 दिन बाद फिर दिखाते हैं इसको। काफ़ी दिन से मेरा ये दर्द गर्दन हो रहा था, काफ़ी अच्छा रिलैक्स फील हो रहा है अभी तो।